बिल्कुल ओवल शेप का मैट फिनिश का केस मिलने वाला है। फ्रंट में आपको बोट की ब्रांडिंग मिल जाएगी, एक बैटरी इंडिकेटर लाइट मिलने वाली है, नीचे आपको टाइप सी का पोर्ट मिलेगा और यहां पर आप देख सकते हैं ऐसे आपको ग्लॉसीनेस की स्ट्रिप मिलने वाली है। केस को ओपन करेंगे, दोनों ही बड्स यहां पे पैक्ड है और इसमें आपको मिलने वाला है मैग्नेट्स। ईयरबड्स बिल्कुल नहीं गिरते हैं केस के अंदर से। और जो केस का लॉक दिया गया वो भी काफी प्रॉमिसिंग लॉक दिया गया, ऑटोमेटिक बिल्कुल बंद नहीं होता है, इसको आपको ऐसे मैन्युअली बंद करना पड़ेगा। केस के लॉक को लेके मुझे कोई दिक्कत नहीं लगी। केस को ओपन करेंगे, ये पेयरिंग मोड में आ जाएगा और फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स लग सकते हैं, ये लास्ट पे डिवाइस से ऑटोमेटिकली कनेक्शन स्टैब्लिश कर देगा और वापस केस को आप बंद कर देंगे, यहाँ पे डिस्कनेक्शन भी प्रॉपर तरीके से हो जाएगा। बर्ड्स आपको मिलने वाले हैं चैम शेप के, ऐसा आपको लुक एंड फील मिलने वाला है। मैट फिनिश और ग्लॉसीनेस का कॉम्बिनेशन है, बोट का लोगो दोनों में लगा हुआ मिल जाएगा। इसका लुक एंड फील काफी आपको क्लासिक दिया गया है, इसकी बिल्ड को लेके, ग्लॉसीनेस को लेके, इसके ईयरबड्स के डिजाइन को लेके मुझे ऐसा कोई दिक्कत नहीं लगी।